हेलो दोस्तों, आज मैं आपको हवाई जहाज के बारे में 5 रोचक तथ्य बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, फैक्ट नंबर 1। क्या आप जानते हैं हवाई जहाज के टॉयलेट अंदर से बंद होने के बावजूद बाहर से भी खोले जा सकते हैं? है ना अजीब सी बात। फैक्ट नंबर 2। विमान को इस तरह से बनाया जाता है कि जरूरत पड़ने पर वह केवल एक ही इंजन से लंबी दूरी तय कर सकता है। फैक्ट नंबर 3। कार के मुकाबले हवाई जहाज में सफर करना कहीं ज्यादा सुरक्षित होता है क्योंकि प्लेन क्रैश की संभावना कार एक्सीडेंट के मुकाबले बहुत कम है। फैक्ट नंबर 4। दुर्घटना के समय विमान के पिछले हिस्से में बैठे व्यक्तियों की जान जाने का खतरा 40% तक कम होता है। फैक्ट नंबर 5। एक रिसर्च के मुताबिक प्लेन के टेक ऑफ होने के बाद के पहले 3 मिनट और लैंड होने से पहले के 8 मिनट में 80% प्लेन क्रैश की दुर्घटनाएं होती हैं। धन्यवाद दोस्तों, आपको कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा अच्छा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए।